نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. اللهم ربنا زدنا علما، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. آج هم قوم عاد کے بارے میں پڑھیں گے انشاءاللہ. كذبت كذب کا مطلب ہوتا ہے جھٹلانا. كذبت جھٹلا دیا آد نے المرسلین رسول کو. آد نے بھی رسولوں کو جھٹلا دیا. کب جھٹلایا؟ اس جب قورا کہا تھا رحم ان کے لیے اخوم ہم اخون سے ہے بھائی، اخو بھائی ہم ان کے بھائی ہود نے جب انہیں کہا قوم عاد کو، ہود علیہ السلام نے جب کہا الا تتقون کیا تم نہیں ڈرتے، تو اب یہ ہے کہ اس کا بھی سٹارٹ بالکل ویسے ہی ہے. نوح علیہ السلام اور ان کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چار انبیاء رحم السلام کی قصوں میں خاص طور پر تقوی اور اطاعت کے حکم اور تبلیغ کے ساتھ کسی مطلب سب کی ایک ہی بات تھی. بات کیا تھی؟ توحید. اور اب کو میں آد ہے نا، تو ان کا بھی خود علیہ السلام نے ان کو بھی توحید کی دعوت دی. تو قوم عاد کے واقعہ کو پڑھنے سے پہلے ہمیں سب سے پہلے تھوڑا سا ان کے بارے میں علم ہونا چاہیے. ایک ایسی قوم تھی، یہ ایسی قوم تھی کہ جو جسمانی لحاظ سے بڑی طاقتور تھی، بڑی زور آور تھی. اور ایسی قوم اللہ تعالیٰ نے دوبارہ پیدا نہیں کی. اونچے اونچے قد تھے ان کے اور تپتی یافتہ قوم تھی. اونچے اونچے ستونوں والی بلند و بالا عمارتیں بنایا کرتی تھی، اور اس وجہ سے وہ بہت مشہور تھے. ستونوں والوں کے نام سے لوگ مشہور تھے. اور جسمانی قوت کی وجہ سے اور مادی ترقی کی وجہ سے بہت متکبر لوگ تھے. اپنے آپ سے آگے کسی کو سمجھتے نہیں تھے کچھ. ان کو لگتا تھا سب سے طاقتور ہم ہی ہیں. اور ان کا سیاسی نظام بڑے بڑے سرکش جباروں کے ہاتھوں میں تھا. اور مذہبی لحاظ سے اللہ تعالیٰ کے منکر نہیں تھے، لیکن اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے تھے. اکیلے اللہ کے ساتھ، یعنی اللہ کو واحدہ لا شریک نہیں سمجھتے تھے. ٹھیک ہے، اب یہ تھوڑا سا اپنے ذہن میں رکھنا ہے. بڑے بڑے لمبے لمبے قد، لمبے لمبے ستونوں جیسے قد ان کے، اور پھر لمبی بڑی بڑی اونچی اونچی عمارتیں. غریب بات ہے، ان کے قد بڑے لمبے تھے تو عمارتیں دوسری لحاظ سے انہوں نے اونچی اونچی بلند و بالا بڑی ڈیکوریٹڈ بنائی، اور اپنے آپ کو بڑا متکبر سمجھتے تھے. اب ان کے پاس خود علیہ السلام آئے اور آ کے ان کو دعوت کہا انی لکم رسول امین. یہ وہی آیات ہیں جو نوح علیہ السلام کے واقعے میں ہم پیچھے پڑھ کے آئے. بے شک میں تمہارے لیے ایک رسول ہوں، ایک ایمانت دار رسول ہوں. اس سے ڈرو، فتق اللہ، بس ڈرو اللہ اللہ سے. واطیعون، اور اطاعت کرو میری. اطیعون اصل میں اطیعون نی تھا، وقف کی صورت میں یا حذف ہو گیا اور نون کے نیچے جو زیر ہے اس سے میں پتہ چلتا ہے کہ یہاں پہ ساتھ یا لگی تھی. بس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. اور پھر جیسے نوح علیہ السلام نے کہا کہ وما اسألکم، اور نہیں میں سوال کرتا تم سے، علیہ اس پر، یعنی اس دعوت و تبلیغ پر، من اجرین، کسی اجر کا.
इन मगर आजरिया मेरा अजर इल्ला अला रब्बिल आलमीन, मेरा अजर तो अल्लाह के पास है, मैंने वो अल्लाह से लेना है, तुमसे मुझे कुछ नहीं चाहिए। इसलिए बस तुम क्या करो, अल्लाह की बात मान। दाई का और अंबिया का एक ही मकसद था, दावत तबलीग का, कि लोग अल्लाह के साथ जुड़े बस। और इसी मकसद के लिए वो मेहनत किया करते थे। अब नूर सलाम ने हूद अलैहि सलाम ने इनके लगा लगा एक एक खामी का जिक्र किया और इनको बताया कि ये भी छोड़, ये भी छोड़ दो, ये भी छोड़। लेकिन वो नहीं माने, कहा अतबनूना, आ क्या तबनूना तुम बनाते हो, बिकुल हर रीइन, ऊंची जगह पर, आयतन एक निशानी, यादगार, ताबसून अबस बेकार काम करते हो। अब देखिए रीउन कहते हैं ऊंची जगह, यानी रीउन जो है ऊंची जमीन, या हर कुशादा रास्ता, या हर रास्ता, हर पहाड़ में जो खुली खुला रास्ता होता है ना, या बुलंद पहाड़ होता है, उसे रीउन कहते हैं। और ताबसून जो है, ताबसून है आइन बासा, इसका मतलब है बेफायदा और लाहासिल काम करना, यानी तुम बेफायदा और लाहासिल काम करते। तो कुल्लू रेन से मुराद बहुत सी ऊंची जगह, ठीक है, हर ऊंची जगह मुराद नहीं, क्योंकि हर ऊंची जगह तो यादगार नहीं बन सकती ना, तो ना इन्होंने बनाई थी। हूद अलैहि सलाम ने अपनी कौम को अंबिया की लाई हुई बुनियादी तालीमात पर अमल करने, अल्लाह पर ईमान लाने, तकवा अख्तियार करने, इताअत करने के बाद चंद कामों पर इनकार का इजहार किया। पहला काम ये कि तुम हर ऊंची और नुमाया जगह जहाँ तुम्हारे फख्र और गुरूर और शान और शौकत और दौलत और कुवत का इजहार हो, कोई ना कोई यादगार बनाते, जिसका दुनिया में कोई मकसद ही नहीं। यादगार के तौर पर कोई इमारत बना दी, कोई दरबार, यानी हम आज इसको दरबार कहते हैं, कोई भी टेम्पल, कोई मंदिर बना दिया, कोई मुजस्मा बना दिया। तो ये लोग ऐसे करते थे यादगार के तौर पर ना, अपने आबाजदार की और अपने साथियों की यादगार के तौर पर, कभी कुछ बनाते, कभी कुछ बनाते। तो ये सारी चीजें आबस है ना, उनका कोई मकसद नहीं है। उनको तो मकसद लगता था, आज हम भी ऐसे काम करते हैं जैसे एहराम मिस्र और ताजमहल, वो भी किसी की यादगार में बनाया गया ना, तो लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है। दुनिया में पैसा खर्च किया, माल खर्च किया, लेकिन मकसद था नमूदो नमाइश, और नमूदो नमाइश का कोई भी काम आबस होता है। और कहा तो इसके जवाब दे, अल्लाह के सामने जब जाएंगे तो इन आबस कामों का जवाब देंगे, बेदुरेग माल खर्च करता यादगार बनाने के लिए। जैसे हम भी कभी कभी अपने घरों के अंदर भी ऐसे करते हैं ना, कि मैंने उसकी याद में ये बनाया है, या उसकी याद में ये काम हो रहा है, तो अल्लाह के अलावा किसी की याद में कुछ भी करने की हमें जरूरत नहीं। ये सारे काम जो हम करते हैं, इसमें पैसा खर्च होता है। और अभी कुछ देर पहले एक वीडियो मैं देख रही थी, कुछ दिन पहले की बात है, कि एक शख्स ने ताजमहल की जैसा ही एक महल तैयार किया, कुतुब महल शायद उसका नाम रखा, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं, तो बहुत खूबसूरत बनाया। अब वहां पे ना तो कोई रहता है, वो महल बनाया गया वहां पे सिर्फ विजिटर आते हैं, उसको विजिट करते हैं, बहुत खूबसूरत बना दिया, अपना घर उससे अलग बनाया, वहां पे रहता कोई नहीं। और अभी वो इस चीज पे अफसरदा भी है कि मैंने क्यों बनाया, कहते हैं कि मैं मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने ये काम बनाया, हालांकि उन्होंने भी अपनी वालिद की याद पे बनाया था, तो वालिद की यादगार के लिए उनको पसंद था, उन्होंने बहुत पैसा लगाया, हर चीज बड़ी यूनिक सी ला के लगाई। और अभी जब बन गया, लोग आते हैं देखते हैं, तो उनके दिल में ये ख्याल पैदा होता है कि हमने ये क्यों बनाया। तो अभी वो ऑफर कर रहे थे कि इसको किसी एजुकेशनल पर्पस के लिए या हॉस्पिटल्स के लिए इसको इस्तेमाल कर लिया जाए, तो शायद कि मुझे इसका अजर मिले और मुझे सवाब मिल जाए और मेरा ये काम जो है मकसद का बन जाए। तो बात यह है कि कोई भी काम जब हम करते हैं ना,
तो काम करने से पहले हमें सोचना चाहिए कि मैं जो काम कर रही हूँ इसका मकसद क्या है। बेमकसद काम करना जिसका कोई पर्पस नहीं, जैसे ना ही हमें दुनिया दुनिया में सिर्फ नमूदो नमाइश मकसद होता है, और फख्र करना अपने आप पर, लोगों लोगों को दिखाना रियाकारी मकसद हो, तो उन यादगारों के बारे में हमें अल्लाह के सामने जवाबदेह होना पड़ेगा। ठीक है, उसमें फजूल खर्ची होती है, उम्र जाया होती है, और भी बहुत सी एक्टिविटी हमारा वक्त वेस्ट हो जाता है। वही काम वही वक्त हम अच्छे प्रोडक्टिव कामों पर भी लगा सकते हैं, तो ये हमारे लिए भी इसमें एक तरह से सबक है। दूसरी चीज जो उन्होंने पूछी थी और उन्होंने उनके बारे में बताया, कहा वो तत्तखिज़ून और तुम बनाते हो मसानिया महल्लात, मसानिया मसना उनसे है और सनत इसी से है, और सनउन का मतलब होता है कोई भी उम्दा तरीके से काम करना। आलीशान जगहों को मसानी कहा गया है, यहाँ पे आलीशान महल्लात को मसानी कहा गया कि तुम बनाते हो बड़े बड़े महल्लात, शायद कि तुम्हें लगता है कि तुम हमेशा रहोगे। ये एक बहुत अच्छा रिमाइंडर है, यानी खुद अलैहिस्सलाम ने कहा उनको कि तुम्हें शायद हमेशा रहने की हिरस और लंबी उम्मीदें लग गई हैं, और तुम ऐसे ऐसे तमीरात करते हो जिनका कोई मकसद ही नहीं। तुम अपनी दौलत मेहनत काबिलियत इसलिए सर्व कर रहे हो कि तुम हमेशा यहीं पर रहोगे, इसके सिवा तुम्हें किसी और जिंदगी की फिक्र ही नहीं है। आज हम भी ऐसे करते हैं ना, अपने घरों को बहुत खूबसूरत बनाते हैं, बड़ा प्यारा डेकोरेट करते हैं, और पूरा फोकस हमारा होता है कि फलां सच्चा हमारा घर हो। यानी पहले थोड़ा सा था इस चीज के बारे में, लेकिन अब हर बंदे की कोशिश होती है कि मेरे घर की चीजें मेरे फलां अजीज रिश्तेदार से अच्छी हों, और बहुत ज्यादा पैसा घरों की तमीर और मरम्मत में और ऐसी चीजें जिसकी जरूरत नहीं है उस पर पैसा खर्च कर दिया जाता है। अबू दरदा रजी अल्लाह अन्हु ने गोता में मुसलमानों की बनाई हुई इमारतें और शजरकारी देखी तो उनकी मस्जिद में जाकर आवाज दी, ऐ दमिश्क वालों, वो उनके पास जमा हो गए। तो इन्होंने अल्लाह की हमदो सना बयान की और फिर कहा, क्या तुम हया नहीं करते, तुम्हें शर्म नहीं आती, क्या तुम हया नहीं करते, तुम वो कुछ जमा कर रहे हो जो खाते नहीं, और वो अमारते बना रहे हो जिनमें रहते नहीं, और इसकी उम्मीद करते हो कि जो कभी हासिल नहीं कर सकते। हकीकत यह है कि तुमसे पहले कई सदियां गुजरी और वो लोग जमा करते थे, फिर इसकी हिफाजत करते थे, अमारते बनाते थे, बहुत मजबूत मजबूत अमारते बनाते, उम्मीदें बांधते, और बहुत लंबी उम्मीदें बांधते थे कि हम ऐसा करेंगे ऐसा करेंगे, एक्सपेक्टेशन लेवल बहुत ज्यादा होता था उनका। फिर क्या हुआ, उनकी सारी उम्मीदें धोखा निकली, उनकी जमात हलाक हो गई, उनकी रहाइश गाहें कब्रें बन गई, अल्लाह हुक्म। और जो आप अभी जुमला उन्होंने कहा, कहते हैं याद रखो, कौमे आद अदन से अम्मान तक घोड़ों और ऊंटों के मालिक थे, अब कौन है जो मुझसे उनकी मीरास 2 दिरहम से खरीद ले। यानी उनकी वो मीरास, उनकी वो जगहें, उनकी वो अमारतें, उनके वो मोहल्लात 2 कौड़ी के भी नहीं है, कि तुम में से कोई भी 2 दिरहम में भी उनको नहीं खरीदना चाहेगा। वो बिकारा बंजर इलाका बन गया, ये वही जगह थी जहाँ बड़े बड़े जाबिर और ऊंचे ऊंचे कद्दों के लोग रहा करते थे। हमें भी सोचना चाहिए कि हम आज जिन घरों के लिए परेशान होते हैं, जिन जगहों के लिए और जिन चीजों के लिए डिस्टर्ब हो जाते हैं कि हमारे पास इतनी अच्छी क्यों नहीं, और एहसास कमतरी का शिकार भी हो जाते हैं, घर में यही रखना चाहिए कि हमने मरना भी है, हो सकता है हमें देखने भी नसीब ना हो, इसलिए इतना काम करें कि जितना जरूरी है। ज्यादा हर वक्त फिक्र रहना कि यहाँ पे भी डेकोरेशन फीस लग जाए, यहाँ पे भी लग जाए, जब भी बाजार जाना कोई ना कोई डेकोरेशन ले आना, और पूरे का पूरा हमारा फोकस ये हो कि हम घरों को सजाएं, हमें इबादत की फिक्र ना हो, हमें अपने खाने पीने की और पहनने की
और अपने घरों को प्यारा बनाने की और जायदाद लेने की और बड़े बड़े प्यारे प्यारे खूबसूरत घर देखने की और उनकी ख्वाहिश करने की फिक्र को हमें सोचना चाहिए कि ये सारे काम आबस हैं। हमने दुनिया में नहीं रहना, हमने दुनिया में वापस दूसरी दुनिया में जाना है। ठीक है, इस दुनिया से दूसरी दुनिया हिजरत करनी है। तीसरी चीज बताई, वह इधर बतश तुम जब बारी, जब तुम पकड़ते हो तो तुम पकड़ते हो सरकश होकर। ये इनका तीसरा काम था जिस पर हूद अलैहि सलाम ने इनकार किया और कहा तुम ऐसे संग दिल हो और इंसानियत तुम्हारे अंदर है ही नहीं कि कमजोरों के लिए तुम्हारे दिल में जरा सा भी एहसास नहीं। आपको पता है जो लोग, जो पैसा आता है ना, और पैसा इंसान को ऐसे उमदा कर देता है, बहुत से पैसे वाले लोगों को आपने देखा होगा, उनकी आंखें माथे पर आ जाती हैं और वो किसी को खातिर में नहीं लाते। हर एक जब कोई उनके सामने आता है, आकर अपनी फरियाद रखता है, जरूरत रखता है, तो वो उस फीलिंग्स को समझ ही नहीं सकते, उनके अंदर से एहसास ही खत्म हो जाता है। तो वो तो कौमे आज तो बहुत सरकश और जाबिर और बड़े अमीर और ऊंचे कद वाले लोग थे, उनकी बेरहमी का अंदाजा लगाए कितने वो बेरहम होंगे। और कहते हैं जी हूद अलैहि सलाम कि जब तुम कमजोर लोगों को पकड़ते हो तो बहुत बेरहम पकड़ते हो। दुनिया के लालच और तकब्बुर ने इंसानी अखलाक का लिबास तुम्हारे जिस्मों से उतार दिया है और ये एक ही वजह है आखरत पर ईमान ना लाना। जिसका अल्लाह पे यकीन ना हो और आखरत पे ईमान ना हो, वो बंदा संग दिल हो जाता है, उसके दिल में से नरमी खत्म हो जाती है। और अक्सर आपने देखा होगा कि जो मुनकर होते हैं, कुफार होते हैं, उनके दिलों में इतनी सी भी इंसानियत नहीं होती है। अब देखें कि मुसलमानों पर जब कोई मुसलमान कुफार के चंगल में फंस जाए तो कितना उस पर जुल्म करते हैं, हालांकि उसका कसूर भी नहीं होता। उसका कसूर ये होता है कि वो इस्लाम है या उसकी तबलीग कर रहे हैं। जैसे अमेरिका में बहुत से मुसलमान उनकी जेलों में बंद हैं, और अब देखिए कसूर कोई भी नहीं, लेकिन फिर भी बेरहम इंसानियत का दर्स देने वाले ये लोग। आप डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बारे में देखिए कि अगर ऐसे लोगों के दिलों में इंसानियत हो तो वो कम से कम उनको रिहा करें। उनके बच्चों, छोटे छोटे जो बच्चे थे, अभी 6 माह का उनका एक बेटा था जिसके अभी तक पता भी नहीं है कि वो कहाँ पे है। तो कभी कभी जहन में यह ख्याल आता है कि ये लोग कितने रहम बेरहम है। वैसे तो बड़ा इंसानियत का दर्स देते हैं कि ऐसे करना चाहिए और आपस में इंसानियत के बारे में पढ़ाते भी हैं, लेकिन ये बात याद रखें जिनके दिल में ईमान ही ना होता, उनके अंदर अल्लाह का खौफ नहीं ना होता, उनके दिल बड़े बेरहम से हो जाते हैं। बड़े बेरहम हो जाते हैं। अल्लाह ताला उन हमारे सब मुसलमान भाइयों की, मुसलमान बहनों की मदद फरमाए और अल्लाह उनके लिए हमें, हमारी आवाज जो है उन तक पहुंचे और हमारी आवाज से वो रिहा हो जाए। और क्या कर सकते हैं, अल्लाह ताला उनके लिए आसानी करे, क्योंकि जब कसूर ना हो, कोई भी कसूर ना हो, और ऐसे जुल्म इंतहा का जब आप उनकी स्टोरी सुनते हैं ना, तो यकीन जाने हमें शर्म आती है कि हम ऐसे मुल्क में रहते हैं कि जो अपनी बहन और अपनी बेटी को बचा नहीं सके, हालांकि बहुत से मौके भी आए। तो अल्लाह ताला उनके दिलों में रहम पैदा कर दे, लेकिन बात यह है कि जिनके दिलों में ईमान नहीं होता, जिनके दिल में आखरत का खौफ ना हो, वाइजा बतश तुम जब्बारीन, ये बेहतरीन तस्वीर है जिस तरह उन्होंने उस खातून को, उस बहन को पकड़ा कि पकड़ते हो तुम सरकश होकर, अंधे होकर, जब्बार होकर पकड़ते हो, तुम्हारे दिल में थोड़ा सा भी, थोड़ी सी भी शर्म और खया नहीं आती। आपको पता है इस्लाम के अंदर किसी को जब कत्ल करना हो, जारी बात है कुछ सूरते हैं मुर्तिद की या कुफार की जब जंग कर रहे हो, तो उसके बारे में भी फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
कि यकीनन कत्ल करने में सब लोगों से ज्यादा अच्छा तरीका अख्तियार करने वाले अहले ईमान होते हैं। यानी कत्ल करते हुए भी बेहतर तरीका अख्तियार करने का हुक्म दिया कि तकलीफ ना पहुंचाएं, यानी एजा ना काटे जाए। इवन कि जब आप कुर्बानी करते हैं तो कुर्बानी के जानवर को भी ज्यादा दर्द से बचाने के लिए कहा गया कि छुरियां तेज कर लें ताकि एकदम से उसकी जान निकल जाए और उसको तकलीफ कम हो। इस्लाम कितना खूबसूरत दीन है, इस्लाम कितनी प्यारी बातें और कितनी रहमदिली सिखाता है, और हम उसी इस्लाम को दहशतगर्दी और पता नहीं न जाने क्या क्या समझते हैं। और उस इस्लाम के मुस्लिम जो लोग हैं बहुत अपने इस्लाम के अगेंस्ट हो गए हैं। इस्लाम जैसी रहमदिली, इस्लाम जैसा सुकून, अमन, पीस आपको कहीं पे भी नजर नहीं आएगा। इस्लाम के तो लीडर्स ने प्रैक्टिकल वर्क करके दिखाया, बाकी लोग सिर्फ बातें करते हैं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रॉपर हमें प्रैक्टिस सिखाई। तो आद को में आद कैसी थी? जाबिर, जालिम, कहा फत्तकुल्लाह व अतीउन, डर जाओ अल्लाह से और इताअत करो मेरी। अगेन बताते हैं फत्तकुल्लाह व अतीउन, वत्तकुल्लाह अल्लज़ी, डरो उससे जिसने अमदकुम, मदद की तुम्हारी, बिमा तालमून, साथ उसकी जो तुम जानते हो। अल्लाह ताला ने तुम पर इनामात किए, जो सारी चीजें तुम बनाते हो या अल्लाह की मदद से बनाते हो, खुद तुम्हारे अंदर इतनी ताकत नहीं है, उसने तुम्हें अमदक, उसने मदद की तुम्हारी भी अनामिन, साथ मवेशियों के, वो बनीन और बेटों के। मवेशी से मुराद माल भी हो सकता है, उसने माल और बेटों से तुम्हारी मदद की, तुम उसका इनकार करते हो। वो जन्नत वो आयून, और तुम्हें इतने खूबसूरत बागात अता किए, और ऐसे बागात जो चश्मों वाले, चश्मे अता किए। बागात वो बहुत प्यारा इलाका था कौमे आद का, हूद अलैहि सलाम की कौम, बड़ी वेल सेटल्ड डेवलप्ड कंट्री थी और बड़ी तरक्की थी उस कंट्री के अंदर, उस शहर, उस इलाके में। लेकिन उन लोगों ने अपने तकबर, गुरूर, बेईमानी और इनकार की वजह से सब कुछ जाया कर दिया। इन्नी अखाफ वालेकुम अजाब यौमिन अजीम, उनको खुद ही बता दिया कि मैं तुझ पर डरता हूँ कहीं तुम पर सख्त अजाब ना आ जाए, कहीं तुम भी पहले लोगों की तरह मार ना दिए जाओ। कालू, उन्होंने कहा खुद तुम चाहे हमें डराओ, सवाउन बराबर आ रही ना हम पर, आवाज था हाँ नसीहत करे तू, अम या लम तकुन मिनल वाइज़ीन, तू ना नसीहत करने वालों में से, चाहे तुम हमें बताओ या ना बताओ, वी डोंट केयर, हमें नहीं फर्क पड़ता। ऐसा ऐसी डांट, और वाज का मतलब होता है ऐसी डांट जिसके साथ खौफ दिलाना भी मकसूद, या फिर एक तारीफ इसकी ये की गई है कि ऐसे अच्छे तरीके से नसीहत करना जिससे दिल नरम हो जाए। तो हूद अलैहि सलाम की कौम का जवाब क्या था? तुम नसीहत करो या ना करो, हम ये किसी बात को मानने वाले, इसलिए तुम अपने काम से काम लो। इन हाजा इल्ला खुलुकुल अव्वलीन, नहीं है ये मगर आदत पहलों की। इसकी दो तरह से तफसीर की जाती है कि जो हम महलात बनाते हैं, यादगारें बनाते हैं, तो ये हमारे पहले लोग भी बनाते थे, तो हम उन्हीं की रस्म पर चल रहे हैं, ये हमारी सकाफत है। दूसरा इसका मीनिंग ये भी हो सकता है कि जिस तरह तुम वाज़ नसीहत कर रहे हो ना, पहले भी बड़े लोग आए और इस तरह की खपती बातें करते रहे, लेकिन हम पर उनका कुछ असर नहीं और ना ही हमें कोई अजाब होगा। हुमा नहनु बिमुअज्जब मुअज्जबीन, पर हमें कोई किसी किस्म का अजाब नहीं होने वाला। एक्स्ट्रा ओवर कॉन्फिडेंस और गुरूर, फकद्दबूहु फअहलकनाहुम, तो उन्होंने जुटलाया उससे फिर हलाक कर दिया हमने उन्हें। इन्न फी ज़ालिका लआया, अलबत्ता निशानी है एक इसमें। उमा कहना तो अक्सरुहुम मुमिनीन, लेकिन अक्सर लोग ईमान लाने वाले नहीं। तो अल्लाह सुब्हान तआला इन सारे कौमों के वाकियात ए नबी आपको क्यों बता रहे हैं? ताकि तुम्हारे जो मुशरकीन मक्का तुम्हारे साथ रहते हैं उनके लिए निशानी हो कि वो ऐसा ना करें, वो अच्छा मुजाहरा करें, वो ईमान को ना जुटलाएं, वो इस्लाम को ना जुटलाएं, उनके साथ भी यही होगा। और इन रब्बक लहुल अजीज और रहीम, हर वाक्या की बात अल्लाह की ये सिर्फ कि अल्लाह बहुत जबरदस्त है, बहुत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला ने
उनको हलाक कर दिया। और उनकी हलाकत पता है कैसे हुई थी? उनको अपनी कुव्वत पर मान था ना। नूह अलैहि सलाम को अल्लाह ने पानी के जरिए, नूह अलैहि सलाम की कौम को अल्लाह ने पानी के जरिए अजाब दिया, लेकिन इनको अपनी कुव्वत पर बड़ा मान था। हवा के जरिए इनको अजाब दिया गया, जो पानी से भी बढ़कर ताकत और कुव्वत रखती है। ये अजाब आंधी की सूरत में आया। 7 रातें और 8 दिन मुसलसल इन पर आंधी चली, हर चीज तबाह हो गई, हर चीज। यानी कुरान इसकी तस्वीर इस तरह से खींची है कि जैसे खजूर तने से उखाड़ दिया जाए तो बिल्कुल ऐसे, ये लंबे लंबे कद वाले थे ना, तो खजूरों के तने जैसे जड़ से उखड़े हुए पड़े रहते ना, ऐसे ये पड़े हुए थे। हर चीज इनकी तबाह हो गई।